गर्मियाँ आ रही हैं, बदलता मौसम है, ज़ुकाम है, खांसी है, गला ख़राब, बुखार, इतने प्रॉब्लम्स, ओह माय गॉड! चलें हम निकालते हैं सॉल्यूशन जिंजर कहवा से। इसके लिए हमें जिंजर चाहिए, एक छोटा सा पीस, उसको क्यूब्स में कट कर लें और फिर एक 1 कप ऑफ वाटर पैन में डाल के और फिर इसके अंदर जिंजर डाल दें। अब स्टोव ऑन कर लें और फिर इसके थोड़ी देर के लिए बॉयल आने दें। जब थोड़ी 5-1 मिनट या 10 मिनट बॉयल आ जाएगा, फिर उसके बाद कप में डाल लें और फिर जल्दी से इसको पी लें। थोड़ा सा कड़वा लगेगा, शुगर ज़रूर डाल लें ताकि ठीक लगे। इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें ताकि आप अपना बदलता मौसम इंजॉय कर सकें। सो डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माई चैनल। थैंक यू।